पता नहीं पक्का पक्का, लेकिन इसको करना है हमें रिफ्रेश। बैट की कंडीशन आप चेक कर लो, बिफोर आफ्टर लुक भी हर बैट का आने वाला है। उसके बैट, ये वाला बैट डॉक्टर उन्हीं के पास का रिपेयर किया हुआ पूना में, जिसको जो है ना हैंडल लगाना है, इसको हैंडल इसका चेंज करना है। या तो हैंडल चेंज करने की जरूरत अगर रही, ये गटी निकालने के बाद तो हैंडल चेंज करना है, या तो अगर जरूरत नहीं रही तो हमें हैंडल वही रहने देना है। तो ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में जरूर बताना। अगर कोई नागपुर से होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, कमेंट में जरूर बताना, और इंस्टा भी कोई देख रहा है तो फॉलो जरूर कर लेना। ओके।